गाइस आइए जानते हैं कुछ अननोन फैक्ट्स के बारे में। नंबर 1, दुनिया में अब बेहतर और पावरफुल गन्स की कमी नहीं है, लेकिन दुनिया की सबसे बड़ी और शक्तिशाली गन का नाम शेवर गुस्ताव रेलवे गन है, जिसे जर्मन देश में क्रूप कंपनी द्वारा 1930 के अंत में बनाया गया था। नंबर 2, फायरफॉक्स ब्राउजर, जिसे पहले लोग काफी पसंद करते थे, लेकिन ब्राउजर के लोगों पर दिखाई जाने वाला एनिमल फॉक्स नहीं बल्कि रेड पांडा है, और लोग अक्सर फायरफॉक्स ब्राउजर के लोगों को देखकर धोखा खा जाते हैं। पर अब आप लोग जरूर जान गए होंगे। और गाइस वीडियो